बेसिकली खांसी क्यों होती है अब इस सिचुएशन में? खांसी इसलिए होती है, खासतौर पे जो छोटे बच्चे हैं, जो 1 साल तक के बच्चे हैं, उनकी नेजल ब्लॉकेज हो जाती है क्योंकि एक्सक्रीशंस आ रही होती हैं नाक के अंदर, वो जो नजले का मवाद होता है वो फंसा हुआ होता है, तो बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही होती है। जब बच्चे को सांस लेने में नाक से प्रॉब्लम आएगी तो वो मुंह से सांस लेगा। अब जब मुंह से सांस लेगा तो उसका गला खुश्क हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चे को फिर बार बार ड्राई कफ आती है, जिसको हम कहते हैं खुश्क खांसी आती है, या फिर वीज करने वाली, यानी कि खांसी जैसे एक होता है ना, सीना बोलता है बच्चे का। माँ बाप अक्सर यही कहते हैं कि बच्चे का सीना बोलता है जब खांसी करता है।